अस्सलाम वालेकुम फर्स्ट ग्रेड के प्यारे प्यारे बच्चों। मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब बिल्कुल खैर व आफियत से होंगे। प्यारे बच्चों, आप अपनी इंग्लिश टेक्स्ट बुक के पेज नंबर 35 को ओपन करें। आज हम साउंड ओ और साउंड यू से जो है वर्ड्स बनते हैं, तो कैसे हम उनके साउंड्स प्रोड्यूस करते हैं। देखिए प्यारे बच्चों, आपके पेज नंबर 35 पे ओ साउंड जो है जैसे DOG में है और LOG में है। जैसे हम कहते हैं DOG डॉग, हमारे होंठ गोल होते हैं, और इसी तरह से LOG लॉग। आप देखें यहाँ पे ओ अगर D से मिलता है तो ऑड कहलाता है, ओ अगर G से मिलता है तो ओग कहलाता है, इसी तरह ओ अगर P से मिलता है तो ओप, ओ X से मिलता है तो ऑक्स, ओ T से मिलता है तो ऑट। अब हम इनके वर्ड्स और बनाने की कोशिश करेंगे। जैसे OD ऑड, COD कॉड, GOD गॉड, NOD नॉड, ROD रॉड। इसी तरह से O और G मिलेंगे तो ऑग, DOG डॉग, FOG फॉग, JOG जॉग, LOG लॉग। इसी तरह से OP ऑप, COP कॉप, HOP हॉप, MOP मॉप, TOP टॉप। फिर इसी तरह OT ऑट, COT कॉट, GOT गॉट, HOT हॉट, POT पॉट। फिर आगे देखें OX ऑक्स, BOX बॉक्स, FOX फॉक्स, LOX लॉक्स, COX कॉक्स। तो इससे हमें पता चलता है कि जहां ओ साउंड होता है किसी वर्ड में, तो हमें अपने होंठ जो है वो गोल करने पड़ते हैं। और जैसे हम उर्दू में एलिफ और वाव को मिलाते हैं तो वो ओ का साउंड देता है। फिर अगर ये बीच में आए या स्टार्ट में आए तो हमें अपने होंठ गोल करके उन लेटर्स जो उसके साथ मिले हुए हैं उनके साउंड्स को भी प्रोड्यूस करके इसको टुगेदर पढ़ें। जैसे हमने अभी ऑड या कॉड पढ़ा, या हमने डॉग पढ़ा, फॉग पढ़ा, या हमने कॉप पढ़ा, हॉप पढ़ा, या इसी तरह से गॉट, हॉट पढ़ा, या हमने फॉक्स, बॉक्स, लॉक्स एट्सट्रा पढ़ा। अब पेज टर्न कीजिए और आइए आप पेज नंबर 36 पे, जहां हम यू साउंड को वर्ड्स में देखेंगे कि कैसा साउंड प्रोड्यूस होता है। जैसे आप देखेंगे यहाँ पे यू और एन मिला तो अन। याद रखिए यहाँ यू का साउंड नहीं देता। अगर ये वोवेल है तो ये अ का साउंड देगा। इसी तरह से यू बी अब होता है, यू जी अग होता है, यू डी अड होता है, यू टी अट, यू पी अप और यू एस अस। अब यहाँ पे देखेंगे हम यू बी अभी हमने कहा अब, तो सी यू बी कब, आर यू बी रब, टी यू बी टब। फिर इसी तरह यू एन अन, बी यू एन बन, FUN फन, RUN रन, UG अग, BUG बग, HUG हग, JUG जग। इसी तरह UD अड, BUD बड, MUD मड, THUD थड। फिर है UT अट, CUT खट, HUT हट, BUT बट, UP up, CUP cup, PUP pup, SUP sup, US us, BUS bus, PUS pus, MUSS मस। इसका मतलब ये है वोवेल यू आपको य या यू का साउंड नहीं देता, बल्कि ये अ का साउंड देता है, जैसे हमने अभी इन वर्ड्स में देखा। तो याद रखिए, अगरचे लेटर यू है, हम इसको यू पढ़ते हैं,
लेकिन जब ये वर्ड्स में इसका साउंड एज अ वोवेल हम प्रोड्यूस करते हैं तो वहां पे यू य का साउंड नहीं देता, बल्कि यू जो है वह का साउंड देता है। आप इसकी ड्रिल जो है पेज नंबर 36 तक कीजिएगा। इससे पहले हमने आई साउंड्स देखे, इससे पहले हमने ओ साउंड भी देखे, इससे पहले हमने ई साउंड जो है देखा, और इसी तरह हमने ए का देखा, ए ई आई, और आज हमने ओ और यू का साउंड देखा। इसकी ड्रिल कीजिएगा, बार बार इसको आप लर्न कीजिए, और इंशाल्लाह अगली क्लास में हम इससे आगे पढ़ेंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।